नमस्कार, राधे कृष्णा दोस्तों। सभी बड़ों को प्रणाम और छोटों को बहुत बहुत प्यार। दोस्तों, हर व्यक्ति चाहता है अपनी पर्सनालिटी, अपने व्यक्तित्व, अपने व्यवहार को टेस्ट करना। चाहता है कि मैं किस तरीके का हूँ। अपने पर्सनालिटी को चेक करने के यूँ तो बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन आज हम आपको जो तरीका अपना रहे हैं वो कुछ भिन्न यानी पक्षियों के माध्यम से है। लेकिन दोस्तों, यदि आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इससे संबंधित कोई भी सवाल यदि आपके दिमाग में हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके भेजें। और यदि आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे थे अपनी पर्सनैलिटी टेस्ट को किस प्रकार से हम एक पक्षी के माध्यम से हम चुन सकते हैं। दोस्तों, आप देख रहे होंगे कि आपके सामने 4 पक्षी नजर आ रहे हैं। इनमें एक है कबूतर, एक है उल्लू, एक है बाज और एक है मोर। दोस्तों, आज हम आपको इन 4 पक्षियों के माध्यम से बताएंगे कि आप किस तरह के व्यक्ति हैं। तो दोस्तों, इनमें से किसी भी एक पक्षी को आप चुनें। जो भी पक्षी आपको पहले ही निर्णय के अंदर भाता है कि हाँ ठीक है, ये पक्षी मेरे को बहुत पसंद है, आप उस पक्षी को पसंद करें। आप पसंद करते ही आप जानेंगे कि आप में किस तरह की खूबियां हैं। साथ ही आप भी इस चीज को जानें और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो को दिखा करके उनके व्यक्तित्व के बारे में भी जानें कि वो किस तरह के व्यक्ति हैं। क्योंकि हर तरह के पक्षी में अच्छी और बुरी सब तरह की चीजें होती है, उसी तरह से इन पक्षियों में भी है और उसी तरह से हर इंसान में भी पाई जाती है। तो दोस्तों, इतनी देर में आपने को एक पक्षी चुन लिया होगा। तो लीजिए बात करते हैं अब आपके व्यक्तित्व के बारे में, आपके पर्सनैलिटी के बारे में कि किस तरह का आपका व्यक्तित्व है, किस तरह की आपकी पर्सनैलिटी है। तो दोस्तों, सबसे पहले यदि आपने कबूतर को चुना है तो दोस्तों, कबूतर किस तरह का पक्षी है? बड़ा ही शांति प्रिय और बड़ा ही सुहृद है। तो दोस्तों, आप भी बड़े ही शांति प्रिय और बड़े ही सुहृद हैं, व्यवहारिक बुद्धि वाले हैं। साथ ही तीक्ष्ण होने के बावजूद भी विमर्श में हमेशा खामोश रहते हैं। सकारात्मक पक्ष यदि आपका देखते हैं तो आप बहुत धैर्यवान हैं, दूसरों की सहायता करने वाले हैं, भरोसेमंद है, अंतर्मुखी है, ईमानदार और हर सांचे में ढल जाने वाले हैं। यदि नकारात्मक पक्ष आकर देखते हैं तो बहुत जल्दी धोखा खा जाते हैं, आश्रित और अनुसरण करने वाले हैं। इनके बारे में आप आसानी से जान भी सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो था कबूतर के बारे में। यदि आपने उल्लू को पसंद किया है तो दोस्तों, आप बहुत ही तीक्ष्ण और तार्किक बुद्धि के स्वामी हैं। मौन श्रेय का समझते हैं, तर्क सम्मत बातें करना आपको बहुत pसंद आता है। यदि आपकी पॉजिटिव बातें अगर देखा जाए तो बहुत ही शांत है, बहुत सतर्क हैं, छंद्राद्वेषी हैं आप, बहुत ही गुणी व्यक्ति हैं आप। बहुत जल्दी आप होशियार हो जाते हैं, स्थिर किस्म के व्यक्ति हैं, सूक्ष्मदर्शी हैं, सावधान रहने वाले हैं और बहुत ही जिज्ञासु आप रहते हैं। लेकिन यदि आपका नकारात्मक पक्ष देते हैं, आप में क्या नकारात्मक है वो है आत्म केंद्रित रहते हैं, अपने आप में ही खोए रहते हैं, थोड़े शंकालु भी हैं, दूरदर्शी नहीं है, निर्णय लेने में बहुत मुश्किल रहती है और मन की बातें आप मन में ही रखते हो, किसी के साथ में शेयर नहीं करते हो। तो दोस्तों, अगर आपने बाज को पसंद किया है तो आप बहुत ही साहसी और त्वरित फैसले लेने वाले होते हैं। बातचीत के दौरान इनकी बातें बहुत ही तर्कयुक्त होती है, ये ईमानदार होते हैं और आगे आकर किसी कार्य को करने वाले भी होते हैं। यदि आपकी सकारात्मक चीजें यानी पॉजिटिव चीज अगर देखते हैं तो बहुत ही आकर्षक दिखने में होते हैं, आत्मनिर्भर होते हैं, स्पष्टवादी, आगे बढ़ते रहने वाले होते हैं, प्रेरणा से भरपूर है, मोहक व्यक्तित्व के व्यक्ति होते हैं और बहुत ही निर्भीक रहते हैं आप। यदि आपके कुछ नेगेटिव पक्ष अगर मैं देखूं तो आप बहुत ही क्रोधी होते हैं, अहंकारी होते हैं, विवादग्रस्त रहते हैं, जहां भी जाते हैं विवाद तो खड़ा हो ही जाता है और साथ में कठोर बहुत ज्यादा हैं आप। लेकिन यदि आपने मोर को पसंद किया है तो आप दिखावटी हैं, बाहरी दुनिया में रमने वाले हैं, इनकी व्यवहारिक बुद्धि अच्छी होती है और विचार विमर्श ये खुल करके लेते हैं। आपका पॉजिटिव अगर कोई चीज देखें, खुले विचारों वाले, हमेशा ऊर्जा से भरपूर, वाक पटुता, किसी से भी कितनी भी बहस करा लो, करिश्मा व्यक्तित्व के धनी होते हैं, सामाजिक
समाज में रहने वाले होते हैं, बड़े उत्साही हैं, साहसी हैं और प्रतियोगियों में हमेशा भाग लेने वाले होते हैं। लेकिन नेगेटिव पक्ष अगर आपका देखते हैं तो हमेशा अस्त व्यस्त रहने वाले होते हैं। बहुत भावुक हैं आप, स्वार्थी भी हैं, दूसरों पर अपना अधिकार जताने और सब पर अपनी ताकत को आजमाने की चाहत रखते हैं आप। दोस्तों, ये 4 पक्षों के माध्यम से हम जानते हैं कि आपका किस तरह का व्यक्तित्व है। मुझे आशा है कि आपको बड़ा अच्छा लगा होगा अपने व्यक्तित्व के बारे में, अपने मित्र के व्यक्तित्व के बारे में जान करके। किसी भी प्रकार का कोई भी कमेंट अगर आपका हो तो आप प्लीज़ बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। नमस्कार, राधे कृष्णा।